Good morning, dear children. I hope आपने अपनी लास्ट क्लास का रिवीजन किया होगा. लास्ट डे हमने कौन सी फैमिली के बारे में बात करी थी, बताइए. यस, वेरी गुड. हमने लास्ट डे बात करी थी एड फैमिली के बारे में, AD, एड फैमिली के बारे में. एंड वी लर्नड मेनी न्यू वर्ड्स विच एंड विद एड, है ना. उन सब में कैसा साउंड है, AD, एड, एड, राइट. सो आज हम किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं, एन फैमिली के बारे में. सो ये सारे जो साउंड्स हैं, ये कौन से वॉवल के साउंड्स हैं. दीज आर द साउंड्स ऑफ वॉवल A. How many vowels do we have? We have 5 vowels. A, E, I, O, U. Right? So आज हम कर रहे हैं एन फैमिली. The first word in an family is this. अब हम इन सब का साउंड बोलेंगे और फिर हम ये पूरा वर्ड बोलेंगे. पेरेंट्स, बच्चों को हम PAN पैन नहीं पढ़ा रहे हैं. हम उनको जिस मेथोडोलॉजी से पढ़ा रहे हैं उस मेथोडोलॉजी से ही आप उन्हें पढ़ाएंगे, सो दैट जब धीरे धीरे वो अपनी नेक्स्ट क्लासेस में जाएंगे तो बहुत डिफिकल्ट वर्ड्स भी वो अपने आप प्रोनाउंस कर सकते हैं अगर वो इस मेथड को फॉलो करेंगे. सो जैसे हम मेथड आपको सिखा रहे हैं वैसे ही मेथड आप घर में बच्चों को भी बताइए. सो बच्चा, the sound of letter P is P, sound of letter A is A, and sound of letter N is N. तो हम इसको एक साथ बोलेंगे, ठीक है. P, A, N, pan. P, A, N, pan. P, A, N, pan. Next word is, इसका साउंड क्या है, V, A, N, van. V, A, N, van. One more time. V, A, N, van. Very good बच्चस. F का साउंड क्या होता है, F. F, A, N, fan. आपके घर में है ना फैन, रूफ पे देखिए, ऊपर देखिए. Very good. So let's say one more time. F, A, N, fan. F, A, N, fan. The next word is, M का साउंड क्या होता है बच्चा, म. म, म, A, N, man. म, A, N, man. म, A, N, man. अब इस पिक्चर में देखिए आदमी क्या कर रहा है. The person is running. So how do we pronounce it? What is the sound of letter R? The sound of letter R is R. R, A, N, ran. R, A, N, ran. R, A, N, ran. Now this is the next word. What is the sound of letter C? Letter C says K. K, A, N, can. K, A, N, can. K, A, N, can. So अभी हमने बहुत सारे न्यू वर्ड सीखे. So this is the rhyme for you and this rhyme has all these words. इस rhyme में ये सारे के सारे words हैं. So parents, अब जिस तरीके से हम बच्चों को स्कूल में रीडिंग करना सिखाते हैं उसी तरीके से आप घर में उनको हेल्प करिए. वो घर में इसी तरीके से रीडिंग करेंगे. So लाइन बाय लाइन पढ़ना है हमको. सो वी आर नॉट गोइंग टू से MAN मैन, नहीं, इस तरीके से हम नहीं पढ़ा रहे हमको. वी आर सेइंग म एन मैन, म एन मैन, म एन मैन. अ म एन मैन विद अ फैन. यहाँ पे विद, अ, द, इन, ये सारे के सारे साइट वर्ड्स हैं. हमने आपको ऑलरेडी वीडियो भेजी है साइट वर्ड्स की एंड हम फ्यूचर में आपको और भी साइट वर्ड्स के वीडियोस भेज रहे हैं. सो साइट वर्ड्स वो वर्ड्स हैं, लाइक आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, बच्चा उनको देखकर उन्हें बोलना सीखेगा. द, इन, एट, ऑन, माय, दीज आर साइट वर्ड्स. सो
इस राइम को रीड करने में उन्हें हेल्प करेगी वो वाली वीडियो वेयर इन यू विल रीड अबाउट साइट वर्ड्स. सो प्लीज go through the sight words video with this rhyme. Ma and a man, ma and a man, ma and a man. A ma and a man with a fa and fan. Va and a van, va and a van, va and a van. The ma and a man, ra and ran to the va and van. Ka and can, ka and can, ka and can. A can in a pa and pan. So this is how we read a book. This is how our little ones are going to learn to read. So बच्चस, अगर मम्मा डैडी बिजी भी हैं और आपके पास कोई स्टोरी बुक है, so now you can read it yourself because you have become big babies, right? So आप खुद से भी अपनी स्टोरी बुक पढ़ सकते हैं. So हमको क्या करना है, हमें साउंड के साथ साउंड को ऐड करना है. So if you want help in the sounds, we have already sent you a video on the phonics. Up, go through that and that will help you. So the last line is pa and pan, pa and pan, pa and pan. The pan in the van. Very good बच्चस, very good. So आप इस वीडियो को बार बार देखिए, लर्न करिए, learn how to read words. And if you have any queries, get back to me. अपनी मैम को आप पूछेंगे जब भी आपको कोई queries होंगी. Okay बच्चस? Thank you so much. Bye bye.